अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू उज़मा मेहरबान्स व्लॉग। बस मैं उठी थी, नाश्ता किया था, उसके बाद जो है ना आज मैंने इनको बोला था अपने हाथ की बिरयानी खिलाऊंगी, तो मैं किचन में बिरयानी बनाने लगी थी और व्लॉग बनाना भूल गई। तो जल्दी से कैमरा उठाया और आप लोगों के लिए व्लॉग शूट कर रही हूँ। तो मेरे साथ चलिए किचन में दिखाऊँ क्या क्या तैयारी होगी बिरयानी की। तो ये देखें, मैंने जो है प्याज डाल दिए थे और जो है प्याज मैं डालती नहीं हूँ, लेकिन यहाँ माशाल्लाह दूसरे ने कटवा के रखे थे। ये आसमा ने मुझे सारी तैयारी करके दी थी। ये आसमा है, कपड़े दिखाऊंगी, ये आसमा है। इन्होंने जो है ना मुझे प्याज टमाटर आलू हर चीज़ काट के तैयारी करके रख दी थी। बस मैं उठ के आई हूँ और मैं बनाने लगी हूँ। मैंने प्याज डाल दिया, अदरक लहसुन डाल दिया, आलू डाल दिया और हल्का सा जर्दे का रंग डाल दिया। ये एक प्रोसेस किया है। यहाँ पे आसमा और मैंने मिलकर चावल बॉईल करके निकाल लिए हैं। ये चिकन निकाल के गई अम्मी। ये मैंने मसाला तैयार किया जिसमें धनिया, पुदीना, टमाटर, इमली का रस, हरी मिर्चें और आधा पैकेट ये बॉम्बे बिरयानी मसाला। अब उसका कहती है बेस्ट मसाला जो यहाँ है ना वो है हबीब, कोई हबीब कंपनी है उसका मसाला था। तो वो अब मैं ये सिंधी मसाला उसमें डालूंगी, जो वो मसाला पक रहा है ना। 3 प्रोसेस होते हैं मेरे। और तीसरा प्रोसेस ये कि योगर्ट में मैंने रंग डाल के रख दिया है। तो ये जो है ना, अब मैंने सारी चिकन भी डाल दी जो कि आसमान ने धो के रखी हुई थी और अम्मी ने हिसाब से निकाल के दी हुई थी मुझे। अब इसके ऊपर हल्का सा जर्दे का रंग छिड़केंगे, हल्का सा खोल दें। जर्दे का रंग रख दिया आपने। ये चाय बना रही है आसमान। जर्दे का रंग मैंने ऊपर रखा है। इस पे हल्का सा मुझे जर्दे का रंग छिड़कना ताकि चिकन में भी कलर है और आलू में भी कलर है। बस देखिए प्रोसेस आसान है, आप बना सकते हैं। आलू प्याज, ये देखें वो तो प्याज डाल दिया, अदरक लहसुन डाल दिया और फिर आलू डाल दिए, थोड़े आलू पक गए फिर चिकन डाल दी, क्योंकि चिकन थोड़ा जल्दी गल जाती है ना। वो मसाला तैयार किया हुआ है ना वो डाल देंगे और ये दही का डाल देंगे मसाला, फिर भून के तैयार। मेरी कज़न है, मेरी फुप्पो है ना बड़ी, उनकी पोती है, इनकी पोती भी पहले टिकटॉक बनाती रहेगी और 2 ब्लॉग बना रही है, उसको भी कैसे बनाते हैं। आप बनाएंगी? ज़्यादा तो बहुत है, जब से मैंने शादी की है ना तब से मैं कह रही हूँ मैं बनाऊंगी, मेरे भाई कहते देखांगे तोड़ दूंगा। अच्छा, तो मुंह नहीं, फेस ना दिखाएगा ना। हाँ मैंने कहा भैया आप मेरे व्यूअर्स कमेंट करें, अस्मा जो है ये बुशरा के यहाँ जो वर्क करती हैं, काम करती हैं, खाना वाना बनाती हैं, वो चाहती है वो भी अपना व्लॉग बनाए। आप मुझे कमेंट करके बनाना चाहिए या नहीं। अगर बनाना चाहिए ना तो मैं बुशरा को बोल के मैसेज, अगर अभी आप लोग के कमेंट आ गए ना तो मैं इनको चैनल बनवा दूंगी। सही है, ठीक है। मोबाइल तो लूँ, हाँ मोबाइल तो लूँ। फिर आप मेरे सब्सक्राइबर जो ना इनको फॉलो कीजिएगा। देखिए मैं फ्री में प्रमोशन भी करूँगी आपकी। थैंक यू, वेलकम। हमारे आलू और चिकन हो गए। अब मैं थोड़ा सा इमली का पानी डालूंगी, इससे ये होगा कि हमारी चिकन एंड में कभी कभार टूट जाती है और ये सब हो जाता है ना, वो नहीं होगा। थोड़ा सा ज़्यादा नहीं, क्योंकि बाकी तो हमने उस मसाले में डाला है। मुर्गी चना के अंदर अब इसमें रहेगा आधा पैकेट सिंधी मसाला। ये बच्चों का अलग तैयार हो रहा है, इसलिए 2 चम्मच सिंधी मसाला रहेगा, क्योंकि सिंधी मसाला थोड़ा फीका होता है। अब इसकी अच्छे से भुनाई होनी है और इसमें ही चिकन गल जाएगी, हमारी आलू गल जाएंगे। चलो थोड़ी देर ढक देंगे ताकि गल जाए, ज़्यादा चम्मच ना चाहिए। बिरयानी बच्चों का बन रहा है। ये मैंने सिंधी मसाला डाल दिया, ठीक है। इसमें जो है थोड़ी देर पकने के बाद दही डाल देंगे, कि दही भी जा चुकी। अब इसको ढक के छोड़ देना, क्योंकि अपना इतना पानी छोड़ना है इसमें जिसमें आलू चिकन सब गल जाएगा हमारा। और इमली की वजह से ना टूटेगी भी नहीं चीज़ें हमारे। बच्चों का भी तैयार हो गया। चलो एक दफ़ा मिक्स कर लूँ, अब ज़्यादा चम्मच नहीं चलाना। देखें बिरयानी का मेरा मसाला ऐसे हो गया है, ठीक है। यहाँ बच्चों का ये हो गया, ओके। मसाला मेरा ये डन है, बिरयानी तैयार है, बस दम देंगे जी। बिरयानी को आ गया है दम। आगे ऊपर के चावल चखें, खड़े नहीं हुए, खड़े होते ना, हो गए खड़े। आप हाँ ना, आपका एक वो होगा ना स्टाइल। सही है, आ रहा है कवल है मेरे, तो हमेशा कवल ही लाती है चावल। हल्का सा मुझे दे, मैं एक मुझे पकड़ो। अच्छा तुम नहीं पकड़ा कवल? हाँ, क्योंकि
फीके फीके ना बने। ये देखो, तुम निकालना भी ना जब ऐसे सर्विंग ड्रिंक निकालना ना बिल्कुल नीचे, देखो ये तुम निकालना भी। हाँ, हाथ करके ये, क्योंकि लग रही है नीचे। ये देखो, इधर हटो, ये बहुत गर्म है यहाँ पे जान। मुझे समझ, मुझे लगा जान रोना नहीं, आंसू से रो रही हो क्यों? बस हल्का हल्का मिक्स करना है ताकि ना मसाला आए ऊपर। नहीं मसाला भी, और चिकन टूट रही है ना। अच्छा अंदर तो ऐसे नहीं खड़ी हो जानी, बस अभी दम पे और देना है 10 मिनट। हाँ 10 मिनट। अभी यहाँ से घुमा तो एक काम करो, थोड़ा बिरयानी मसाला पड़ा है, डाला है मैंने, डाला है बहुत, डाला है बीच में भी डाला। आप चखे मसाला, ठीक है चखे। क्या चाहिए छिलका वाला? अच्छी गिर बनी रहा है, बहुत गिर रहा है। नहीं मैं पकड़ती हूँ, आप चखे। बस अब इस तरफ से ला पकड़ा हुआ मजे की गिर रहा है, पकड़ा हुआ। गिरना है। अब ऐसे करती हैं? हाँ बताइए ना मुझे। बस ऐसे क्या ना, वो बिल्कुल मैं ऐसे चावल। कर रही हूँ, खिला हाँ हाँ ऐसे ऐसे जैसे आप कर रही है ना। कैसी बनी है? बहुत मजे है, थोड़ी स्पाइसी है। अभी और डालने का सोच रहे हैं आप लोग? नहीं स्पाइसी नहीं है, बोले स्पाइसी है और नहीं मसाला। थोड़ा बस में और है ज्यादा क्वांटिटी हिलाने का, वरना तो कच्चे तो नहीं है यार। नहीं यार, कच्चे चावल है। अगर वो पक गए तो फिर लगा ले दस्तरखान कवर। लगवा लो, यहाँ से रहता बस। बच्चों के चावल खाए मेरा वो रे कहाँ से रह गया? खुशबू आई है? मुझे तो आ रही है। चले अब काफी है ना ऐसे ये मिक्स। देखो। हाँ क्योंकि असल में मैं मसाला नीचे रखती हूँ ना, इसलिए ऊपर चावल वाइट वाइट लगते हैं। चलिए आप कुछ बताएं भी, आप क्या बना रही हैं? हाँ आप क्या बना रही हूँ? अदरक और शहद का मिक्सचर फॉर कफ एंड फ्लू। पता नहीं वही था सिविल लॉन्च में मुझे। चावल है, चावल को पड़े सही। ये नाखूनों का राज क्या है? नाखून कैसे बड़े होते हैं? मेरे तो नहीं, खुद ही हो जाते हैं और टूटते भी वैसे ही हैं। अच्छा, जितना हाथ पानी में डाल मुझे सालन जरा उसका चम्मच दो चावल का। हाँ ये आप नीचे करो। हाँ ये आपका ऐसा ही है। सर्दियों में तो ये बच्चों को हम लोग मतलब दिन में एक बार ज़रूर देते हैं, इससे ना सर्दी कम लगती है। सर्दी जैसे छोटे बच्चों को बहुत ज़्यादा लगती है ना, तो उसे सर्दी होती नहीं है, एहतियात तो करते नहीं हैं बच्चे। हमारे तो हर सर्दियों में हॉस्पिटलाइज हो जाते हैं, चेस्ट कंजेशन और ये सब। नहीं आप फ्लू वगैरह इतना हुआ है इंशाल्लाह। मैं चावल डाल रही हूँ। अच्छा बुशरा, ये हमारी माओं का देसी टोस्ट है। खाना खा रही है बुशरा जी? सही। तो मैं उसकी अपनी गर्म करके ले आऊँ। ये असली शहद वहाँ से निकाल के लाया है छत्ते से। सच में? खुद ही? हाँ हिम्मत है, कैसे निकाली? मक्खियाँ नहीं होंगी? अच्छा मेरी सास भी कहती थी अदरक का यूं करके जूस बना के दो। हम ये है कि गर्म भी बहुत होता है। 1 चम्मच दूँ बस, ज़्यादा नहीं ना। सर्दियों में हम सुबह शाम देते हैं बच्चों को। अभी दिन में अभी दिन में सिर्फ एक दफ़ा, रात को सोते हुए पिलाते हैं अच्छा अच्छा कि फुल भरा हुआ भी ना हो, बस एक दफ़ा। लेकिन बहुत इफेक्टिव है, क्योंकि दवाइयाँ कितनी पिलाएंगे बच्चों को, बचपन से पी रहा है ये। और फिर दवाइयाँ पिलाओ ना तो स्टीरॉइड्स होती हैं तो फ़ौरन से असर ही इतना नहीं होता, फिर एक टाइम के बाद असर खत्म हो जाता है। बिल्कुल। और कफ और फ्लू वाली दवाओं में तो नींद ही इतनी आती है उनसे। मना भी करते हैं वो, बाद में नुकसानात बहुत है उसके। बान का गला बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया है, फ्लू है, कफ है, तो उनके लिए टोटका है तो वो बनवा रही हूँ मैं। बल्कि इशाल को भी पिलाना और पिलाना उसको भी हो रहा है ना। इतना हो ना कि मतलब तीखा ना लगे और बच्चों में बच्चा तालू वगैरह ना वो हो जाता है। अच्छा ये चम्मच काउंट करके डालना? काउंट करके, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा तीखा होता है ना, तो उस लिहाज से बनाना होता है कि बच्चों के जो तालू और ज़बान वगैरह वो कट ना लग जाए। सही।
3.5 चम्मच। फिर साथ टेस्ट भी करेंगे ना ताकि पता चले। आ रही है। पाँच चम्मच जब तक जा चुके हैं। 5। कहते हैं 1 चम्मच हो अदरक का पानी तो 2 चम्मच शहद ज़रूर हो, लेकिन वो मुझे थोड़ा ज़्यादा तीखा लगता है तो मैं ज़रा तकरीबन, जब बच्चे बहुत छोटे होते हैं ना कड़वा बहुत लगता है। सही है। इसमें कुछ और जाएगा? नहीं, बस ये उठा लूँ। ये हकीम की दवाई अच्छे से मिक्स करेंगे। मुझे थोड़ा तीखा लग रहा है। लेकिन शहद जो है वो खालिश होनी चाहिए। सही। बाजारी शहद का कोई फ़ायदा नहीं है। ये पिला के चलो पानी पिला सकते हैं अगर बच्चे को? हाँ, वैसे ज़रूरत नहीं पड़ती क्योंकि इतना मीठा होता है। सही है। ठीक है। किस लिए? सही है, इतना तो यूज़ कर सकते हैं। ये खांसी वगैरह के लिए। तो हम रखेंगे अब फ्रिज में तैयार है। कवल यार रायता रखा होता ना, कहाँ गया? रायता तो नहीं है, कौन चला गया? कल तक था नहीं है। ये फ्रिज में हमने